एक सब्सक्राइबर ने मुझे एक कमेंट किया कि भाई क्या होगा अगर हम एक टेबल फैन ले, उसके ऊपर तीनों पंखुड़ियों के ऊपर अनार लगा दे और फिर उन दोनों चीजों को एक साथ चला दे। तो इसमें सोचना क्या है यार। तो ये रहा टेबल फैन और इसकी पंखुड़ियों पर हमने लगा दी है 3 अनार। तो इन दोनों को एक साथ चलाते हैं और फिर आप खुद ही देख लो कि क्या